ये कहानी किसी पुराने सफर की नहीं, ना ही किसी टूटी हुई याद की है। ये तो उस सुबह की बात है जब मैंने पहली बार खुद को चुप खड़ा पाया था। ना कोई शोर था आसपास, ना किसी की पुकार थी। बस हवा थी जो मेरे चेहरे से गुजरती हुई मुझे पहचान रही थी। मैं जमीन पर बैठा था या जमीन मुझ पर थी, समझ नहीं आया। हर तरफ एक अजीब सी साफ गूंज थी, जैसे दुनिया अभी बनी हो, और मैं उस नए बनने वाले लम्हे का पहला गवाह था, जहां किसी नाम की जरूरत भी नहीं थी। मैं उठा तो पैरों के नीचे रास्ते नए लग रहे थे। हर मोड़ पे एक नई पॉसिबिलिटी खड़ी थी चुपचाप, जैसे जिंदगी ने मुझे दोबारा स्टार्ट करने का मौका दिया हो, मगर इस दफा बिना किसी गारंटी के। शहर दूर था लेकिन उसकी रोशनी हवा में तैर रही थी। मैं चल पड़ा बिना किसी मंजिल के इरादे के। सिर्फ इतना पता था कि रुकना नहीं है अभी, क्योंकि रुकना भी एक तरह का हार लग रहा था। रास्ते में पेड़ थे जो मुझे देखकर पुराने लग रहे थे, जैसे वो पहले भी मुझे यहीं से गुजरता देख चुके हो। मैं उनसे पूछना चाहता था कि क्या मैं वही हूँ जो कल था, मगर वो सिर्फ हवा में झूमकर चुप रहते थे। कभी कभी मैं अपने ही कदम गिनने लगता हूँ, जैसे हर स्टेप मुझे किसी और वर्जन की तरफ ले जा रहा हो। एक मैं वो जो हंस रहा था, एक मैं जो खो गया था, और एक मैं जो अभी तक समझने की कोशिश में था। शहर के करीब पहुंचकर आवाजों का एक समंदर मिला। लोग बोल रहे थे मगर अल्फाज का मतलब खो गया था। हर चेहरा किसी कहानी का अधूरा सफा लग रहा था, और मैं उन सब के बीच एक खाली सफा बन गया था। मैंने एक दुकान के शीशे में अपना चेहरा देखा, वो मुझे पहचानता हुआ सा लगा मगर पूरा नहीं, जैसे मैं खुद से मिलने में अभी थोड़ा पीछे रह गया हूँ, और वक्त ने बीच में फासला रख दिया हूँ। कभी कभी मैं सोचता हूँ मैं यहाँ क्यों हूँ, इस भीड़ में मेरी जगह असल में है भी या नहीं, मगर हर सवाल का जवाब मुझे मेरी ही खामोशी देती है, जो धीरे धीरे और गहरी होती जा रही है। रात आती है तो शहर का चेहरा बदल जाता है। नियॉन लाइट्स भी जैसे थककर झूठ बोलने लगती है। मैं किसी ब्रिज के नीचे बैठकर पानी को देखता हूँ, और पानी मुझे जैसे अपनी कहानी सुना रहा होता है। वो कहता है मैं भी रुकता नहीं, बस बहता रहता हूँ, कभी रोशनी में कभी अंधेरों के नीचे, मगर अपनी डायरेक्शन कभी पूछता नहीं हूँ। मैं सिर्फ सफर हूँ, मंजिल मेरी जरूरत नहीं। ये सुनकर मुझे अपनी जिंदगी याद आती है। मैं भी तो कभी किसी डायरेक्शन का यकीन था, अब सिर्फ मूवमेंट हूँ, फिक्स पॉइंट कोई नहीं, जैसे कंपास टूट गया हो, मगर चलना अब भी जरूरी हो। कभी किसी आवाज से लगता है मैं बुलाया गया हूँ, मगर जब पलट कर देखता हूँ तो कोई नहीं होता। शायद ये शहर भी मेरे साथ खेल रहा है, या शायद मैं ही अपनी ही एको सुन रहा हूँ। मैं एक स्टेशन पे खड़ा हूँ, मगर ट्रेन का पता नहीं। लोग आते जा रहे हैं अपनी कहानियाँ छोड़ के, कोई मिलता है मुस्कुराता है फिर चला जाता है, और मैं वही का वही रह जाता हूँ। एक दिन एक अजनबी ने मुझे पानी दिया, उसकी आंखों में थकन थी मगर शोर नहीं था। उसने पूछा तुम किसकी तलाश में हो, मैंने कहा शायद अपनी ही आवाज की। वो हंस पड़ा मगर उस हंसने में कोई मजाक नहीं था, जैसे वो भी इसी सवाल से गुजरा हो कभी। फिर वो चला गया और मैं सोचता रह गया कि आवाज अगर खो जाए तो इंसान क्या रह जाता है। मैंने रातों में लिखना शुरू किया, लफ्ज कागज पर नहीं मेरे अंदर उतरने लगे। हर जुमला किसी पुरानी दीवार को छू लेता था, और हर याद थोड़ी और साफ हो जाती थी। कभी मैं अपने बचपन को याद करता हूँ, वो बिना वजह हंसने वाला लड़का कहाँ गया। अब
अब हर खुशी रीजन मांगती है पहले, वरना वो पूरी नहीं लगती। शहर मुझे अब पहचानने लगा है शायद, या मैं ही उसका हिस्सा बन गया हूँ धीरे धीरे। अब रास्ते मुझे घर जैसे लगते हैं, और तन्हाई एक पुरानी आदत जैसी। मैं अब भी सफर में हूँ मगर जल्दी नहीं, हर कदम को समझने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि अब मुझे मंजिल से ज्यादा रास्ता पसंद है, जो मुझे खुद से मिलाता रहता है। अगर कभी ये कहानी खत्म हो भी जाए, तो शायद कोई एंडिंग नहीं होगी इसमें, बस एक और सुबह होगी, एक और कदम होगा, और मैं फिर से अपने ही सफर में होगा। ये कहानी किसी पुराने सफर की नहीं, ना ही किसी टूटी हुई याद की है। ये तो उस सुबह की बात है जब मैंने पहली बार खुद को चुप खड़ा पाया था। ना कोई शोर था आसपास, ना किसी की पुकार थी, बस हवा थी जो मेरे चेहरे से गुजरती हुई मुझे पहचान रही थी। मैं जमीन पर बैठा था या जमीन मुझ पर थी, समझ नहीं आया। हर तरफ एक अजीब सी साफ गूंज थी, जैसे दुनिया अभी बनी हो, और मैं उस नए बनने वाले लम्हे का पहला गवाह था, जहां किसी नाम की जरूरत भी नहीं थी। मैं उठा तो पैरों के नीचे रास्ते नए लग रहे थे, हर मोड़ पे एक नई पॉसिबिलिटी खड़ी थी चुपचाप, जैसे जिंदगी ने मुझे दोबारा स्टार्ट करने का मौका दिया हो, मगर इस दफा बिना किसी गारंटी के। शहर दूर था लेकिन उसकी रोशनी हवा में तैर रही थी। मैं चल पड़ा बिना किसी मंजिल के इरादे के, सिर्फ इतना पता था कि रुकना नहीं है अभी, क्योंकि रुकना भी एक तरह का हार लग रहा था। रास्ते में पेड़ थे जो मुझे देखकर पुराने लग रहे थे, जैसे वो पहले भी मुझे यहीं से गुजरता देख चुके हो। मैं उनसे पूछना चाहता था कि क्या मैं वही हूँ जो कल था, मगर वो सिर्फ हवा में झूमकर चुप रहते थे। कभी कभी मैं अपने ही कदम गिनने लगता हूँ, जैसे हर स्टेप मुझे किसी और वर्जन की तरफ ले जा रहा हो। एक मैं वो जो हंस रहा था, एक मैं जो खो गया था, और एक मैं जो अभी तक समझने की कोशिश में था। शहर के करीब पहुंचकर आवाजों का एक समंदर मिला, लोग बोल रहे थे मगर अल्फाज का मतलब खो गया था। हर चेहरा किसी कहानी का अधूरा सफा लग रहा था, और मैं उन सब के बीच एक खाली सफा बन गया था। मैंने एक दुकान के शीशे में अपना चेहरा देखा, वो मुझे पहचानता हुआ सा लगा मगर पूरा नहीं, जैसे मैं खुद से मिलने में अभी थोड़ा पीछे रह गया हूँ, और वक्त ने बीच में फासला रख दिया हूँ। कभी कभी मैं सोचता हूँ मैं यहाँ क्यों हूँ, इस भीड़ में मेरी जगह असल में है भी या नहीं, मगर हर सवाल का जवाब मुझे मेरी ही खामोशी देती है, जो धीरे धीरे और गहरी होती जा रही है। रात आती है तो शहर का चेहरा बदल जाता है, नियॉन लाइट्स भी जैसे थककर झूठ बोलने लगती है। मैं किसी ब्रिज के नीचे बैठकर पानी को देखता हूँ, और पानी मुझे जैसे अपनी कहानी सुना रहा होता है। वो कहता है मैं भी रुकता नहीं, बस बहता रहता हूँ, कभी रोशनी में कभी अंधेरों के नीचे, मगर अपनी डायरेक्शन कभी पूछता नहीं हूँ। मैं सिर्फ सफर हूँ, मंजिल मेरी जरूरत नहीं। ये सुनकर मुझे अपनी जिंदगी याद आती है, मैं भी तो कभी किसी डायरेक्शन का यकीन था, अब सिर्फ मूवमेंट हूँ, फिक्स पॉइंट कोई नहीं, जैसे कंपास टूट गया हो, मगर चलना अब भी जरूरी हो। कभी किसी आवाज से लगता है मैं बुलाया गया हूँ, मगर जब पलट कर देखता हूँ तो कोई नहीं होता। शायद ये शहर भी मेरे साथ खेल रहा है, या शायद मैं ही अपनी ही एको सुन रहा हूँ। मैं एक स्टेशन पे खड़ा हूँ मगर ट्रेन का पता नहीं, लोग आते जा रहे हैं अपनी कहानियाँ छोड़ के, कोई मिलता है मुस्कुराता है फिर चला जाता है, और मैं वही का वही रह जाता हूँ।
एक दिन एक अजनबी ने मुझे पानी दिया, उसकी आंखों में थकन थी मगर शोर नहीं था। उसने पूछा तुम किसकी तलाश में हो। मैंने कहा शायद अपनी ही आवाज की। वो हंस पड़ा मगर उस हंसने में कोई मजाक नहीं था, जैसे वो भी इसी सवाल से गुजरा हो कभी। फिर वो चला गया और मैं सोचता रह गया कि आवाज अगर खो जाए तो इंसान क्या रह जाता है। मैंने रातों में लिखना शुरू किया, लफ्ज कागज पर नहीं मेरे अंदर उतरने लगे। हर जुमला किसी पुरानी दीवार को छू लेता था और हर याद थोड़ी और साफ हो जाती थी। कभी मैं अपने बचपन को याद करता हूँ, वो बिना वजह हंसने वाला लड़का कहाँ गया। अब हर खुशी रीजन मांगती है पहले, वरना वो पूरी नहीं लगती। शहर मुझे अब पहचानने लगा है शायद, या मैं ही उसका हिस्सा बन गया हूँ धीरे धीरे। अब रास्ते मुझे घर जैसे लगते हैं और तन्हाई एक पुरानी आदत जैसी। मैं अब भी सफर में हूँ मगर जल्दी नहीं, हर कदम को समझने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि अब मुझे मंजिल से ज्यादा रास्ता पसंद है जो मुझे खुद से मिलाता रहता है। अगर कभी ये कहानी खत्म हो भी जाए तो शायद कोई एंडिंग नहीं होगी इसमें, बस एक और सुबह होगी, एक और कदम होगा और मैं फिर से अपने ही सफर में होगा। ये कहानी किसी पुराने सफर की नहीं, ना ही किसी टूटी हुई याद की है। ये तो उस सुबह की बात है जब मैंने पहली बार खुद को चुप खड़ा पाया था। ना कोई शोर था आसपास, ना किसी की पुकार थी, बस हवा थी जो मेरे चेहरे से गुजरती हुई मुझे पहचान रही थी। मैं जमीन पर बैठा था या जमीन मुझ पर थी, समझ नहीं आया। हर तरफ एक अजीब सी साफ गूंज थी, जैसे दुनिया अभी बनी हो और मैं उस नए बनने वाले लम्हे का पहला गवाह था, जहां किसी नाम की जरूरत भी नहीं थी। मैं उठा तो पैरों के नीचे रास्ते नए लग रहे थे, हर मोड़ पे एक नई पॉसिबिलिटी खड़ी थी चुपचाप, जैसे जिंदगी ने मुझे दोबारा स्टार्ट करने का मौका दिया हो, मगर इस दफा बिना किसी गारंटी के। शहर दूर था लेकिन उसकी रोशनी हवा में तैर रही थी। मैं चल पड़ा बिना किसी मंजिल के इरादे के, सिर्फ इतना पता था कि रुकना नहीं है अभी, क्योंकि रुकना भी एक तरह का हार लग रहा था। रास्ते में पेड़ थे जो मुझे देखकर पुराने लग रहे थे, जैसे वो पहले भी मुझे यहीं से गुजरता देख चुके हूँ। मैं उनसे पूछना चाहता था कि क्या मैं वही हूँ जो कल था, मगर वो सिर्फ हवा में झूमकर चुप रहते थे। कभी कभी मैं अपने ही कदम गिनने लगता हूँ, जैसे हर स्टेप मुझे किसी और वर्जन की तरफ ले जा रहा हो। एक मैं वो जो हंस रहा था, एक मैं जो खो गया था, और एक मैं जो अभी तक समझने की कोशिश में था। शहर के करीब पहुंचकर आवाजों का एक समंदर मिला। लोग बोल रहे थे मगर अल्फाज का मतलब खो गया था। हर चेहरा किसी कहानी का अधूरा सफा लग रहा था, और मैं उन सब के बीच एक खाली सफा बन गया था। मैंने एक दुकान के शीशे में अपना चेहरा देखा, वो मुझे पहचानता हुआ सा लगा मगर पूरा नहीं, जैसे मैं खुद से मिलने में अभी थोड़ा पीछे रह गया हूँ, और वक्त ने बीच में फासला रख दिया हूँ। कभी कभी मैं सोचता हूँ मैं यहाँ क्यों हूँ, इस भीड़ में मेरी जगह असल में है भी या नहीं, मगर हर सवाल का जवाब मुझे मेरी ही खामोशी देती है, जो धीरे धीरे और गहरी होती जा रही है। रात आती है तो शहर का चेहरा बदल जाता है, नियॉन लाइट्स भी जैसे थककर झूठ बोलने लगती है। मैं किसी ब्रिज के नीचे बैठकर पानी को देखता हूँ, और पानी मुझे जैसे अपनी कहानी सुना रहा होता है। वो कहता है मैं भी रुकता नहीं, बस बहता रहता हूँ, कभी रोशनी में कभी अंधेरों के नीचे, मगर अपनी डायरेक्शन कभी पूछ
सोचता नहीं हूँ। मैं सिर्फ सफर हूँ, मंजिल मेरी जरूरत नहीं। ये सुनकर मुझे अपनी जिंदगी याद आती है। मैं भी तो कभी किसी डायरेक्शन का यकीन था। अब सिर्फ मूवमेंट हूँ, फिक्स पॉइंट कोई नहीं। जैसे कंपास टूट गया हो, मगर चलना अब भी जरूरी हो। कभी किसी आवाज से लगता है मैं बुलाया गया हूँ, मगर जब पलट कर देखता हूँ तो कोई नहीं होता। शायद ये शहर भी मेरे साथ खेल रहा है, या शायद मैं ही अपनी ही एको सुन रहा हूँ। मैं एक स्टेशन पे खड़ा हूँ, मगर ट्रेन का पता नहीं। लोग आते जा रहे हैं अपनी कहानियाँ छोड़ के। कोई मिलता है, मुस्कुराता है, फिर चला जाता है, और मैं वही का वही रह जाता हूँ। एक दिन एक अजनबी ने मुझे पानी दिया, उसकी आंखों में थकन थी, मगर शोर नहीं था। उसने पूछा तुम किसकी तलाश में हो। मैंने कहा शायद अपनी ही आवाज की। वो हंस पड़ा, मगर उस हंसने में कोई मजाक नहीं था। जैसे वो भी इसी सवाल से गुजरा हो कभी फिर वो चला गया, और मैं सोचता रह गया कि आवाज अगर खो जाए तो इंसान क्या रह जाता है। मैंने रातों में लिखना शुरू किया, लफ्ज कागज पर नहीं मेरे अंदर उतरने लगे। हर जुमला किसी पुरानी दीवार को छू लेता था, और हर याद थोड़ी और साफ हो जाती थी। कभी मैं अपने बचपन को याद करता हूँ, वो बिना वजह हंसने वाला लड़का कहाँ गया। अब हर खुशी रीजन मांगती है पहले, वरना वो पूरी नहीं लगती। शहर मुझे अब पहचानने लगा है शायद, या मैं ही उसका हिस्सा बन गया हूँ धीरे धीरे। अब रास्ते मुझे घर जैसे लगते हैं, और तन्हाई एक पुरानी आदत जैसी। मैं अब भी सफर में हूँ, मगर चलती नहीं। हर कदम को समझने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि अब मुझे मंजिल से ज्यादा रास्ता पसंद है, जो मुझे खुद से मिलाता रहता है। अगर कभी ये कहानी खत्म हो भी जाए, तो शायद कोई एंडिंग नहीं होगी इसमें। बस एक और सुबह होगी, एक और कदम होगा, और मैं फिर से अपने ही सफर में होगा। ये कहानी किसी पुराने सफर की नहीं, ना ही किसी टूटी हुई याद की है। ये तो उस सुबह की बात है जब मैंने पहली बार खुद को चुप खड़ा पाया था। ना कोई शोर था आसपास, ना किसी की पुकार थी। बस हवा थी जो मेरे चेहरे से गुजरती हुई मुझे पहचान रही थी। मैं जमीन पर बैठा था या जमीन मुझ पर थी, समझ नहीं आया। हर तरफ एक अजीब सी साफ गूंज थी, जैसे दुनिया अभी बनी हो, और मैं उस नए बनने वाले लम्हे का पहला गवाह था, जहाँ किसी नाम की जरूरत भी नहीं थी। मैं उठा तो पैरों के नीचे रास्ते नए लग रहे थे। हर मोड़ पे एक नई पॉसिबिलिटी खड़ी थी चुपचाप, जैसे जिंदगी ने मुझे दोबारा स्टार्ट करने का मौका दिया हो, मगर इस दफा बिना किसी गारंटी के। शहर दूर था, लेकिन उसकी रोशनी हवा में तैर रही थी। मैं चल पड़ा बिना किसी मंजिल के इरादे के। सिर्फ इतना पता था कि रुकना नहीं है अभी, क्योंकि रुकना भी एक तरह का हार लग रहा था। रास्ते में पेड़ थे जो मुझे देखकर पुराने लग रहे थे, जैसे वो पहले भी मुझे यहीं से गुजरता देख चुके हूँ। मैं उनसे पूछना चाहता था कि क्या मैं वही हूँ जो कल था, मगर वो सिर्फ हवा में झूमकर चुप रहते थे। कभी कभी मैं अपने ही कदम गिनने लगता हूँ, जैसे हर स्टेप मुझे किसी और वर्जन की तरफ ले जा रहा हो। एक मैं वो जो हंस रहा था, एक मैं जो खो गया था, और एक मैं जो अभी तक समझने की कोशिश में था। शहर के करीब पहुंचकर आवाजों का एक समंदर मिला। लोग बोल रहे थे मगर अल्फाज का मतलब खो गया था। हर चेहरा किसी कहानी का अधूरा सफा लग रहा था।
और मैं उन सब के बीच एक खली सफा बन गया था। मैंने एक दुकान के शीशे में अपना चेहरा देखा, वो मुझे पहचानता हुआ सा लगा मगर पूरा नहीं। जैसे मैं खुद से मिलने में अभी थोड़ा पीछे रह गया हूँ और वक्त ने बीच में फासला रख दिया हूँ। कभी कभी मैं सोचता हूँ मैं यहाँ क्यों हूँ, इस भीड़ में मेरी जगह असल में है भी या नहीं। मगर हर सवाल का जवाब मुझे मेरी ही खामोशी देती है, जो धीरे धीरे और गहरी होती जा रही है। रात आती है तो शहर का चेहरा बदल जाता है, नियॉन लाइट्स भी जैसे थक कर झूठ बोलने लगती है। मैं किसी ब्रिज के नीचे बैठकर पानी को देखता हूँ और पानी मुझे जैसे अपनी कहानी सुना रहा होता है। वो कहता है मैं भी रुकता नहीं, बस बहता रहता हूँ, कभी रोशनी में कभी अंधेरों के नीचे, मगर अपनी डायरेक्शन कभी पूछता नहीं हूँ। मैं सिर्फ सफर हूँ, मंजिल मेरी जरूरत नहीं। ये सुनकर मुझे अपनी जिंदगी याद आती है, मैं भी तो कभी किसी डायरेक्शन का यकीन था, अब सिर्फ मूवमेंट हूँ, फिक्स पॉइंट कोई नहीं। जैसे कंपास टूट गया हो मगर चलना अब भी जरूरी हो। कभी किसी आवाज से लगता है मैं बुलाया गया हूँ, मगर जब पलट कर देखता हूँ तो कोई नहीं होता। शायद ये शहर भी मेरे साथ खेल रहा है, या शायद मैं ही अपनी ही एको सुन रहा हूँ। मैं एक स्टेशन पे खड़ा हूँ मगर ट्रेन का पता नहीं। लोग आते जा रहे हैं अपनी कहानियाँ छोड़ के, कोई मिलता है मुस्कुराता है फिर चला जाता है, और मैं वही का वही रह जाता हूँ। एक दिन एक अजनबी ने मुझे पानी दिया, उसकी आंखों में थकन थी मगर शोर नहीं था। उसने पूछा तुम किसकी तलाश में हो, मैंने कहा शायद अपनी ही आवाज की। वो हंस पड़ा मगर उस हंसने में कोई मजाक नहीं था, जैसे वो भी इसी सवाल से गुजरा हो कभी। फिर वो चला गया और मैं सोचता रह गया कि आवाज अगर खो जाए तो इंसान क्या रह जाता है। मैंने रातों में लिखना शुरू किया, लफ्ज कागज पर नहीं मेरे अंदर उतरने लगे। हर जुमला किसी पुरानी दीवार को छू लेता था, और हर याद थोड़ी और साफ हो जाती थी। कभी मैं अपने बचपन को याद करता हूँ, वो बिना वजह हंसने वाला लड़का कहाँ गया। अब हर खुशी रीजन मांगती है पहले, वरना वो पूरी नहीं लगती। शहर मुझे अब पहचानने लगा है शायद, या मैं ही उसका हिस्सा बन गया हूँ धीरे धीरे। अब रास्ते मुझे घर जैसे लगते हैं और तन्हाई एक पुरानी आदत जैसी। मैं अब भी सफर में हूँ मगर चलती नहीं, हर कदम को समझने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि अब मुझे मंजिल से ज्यादा रास्ता पसंद है, जो मुझे खुद से मिलाता रहता है। अगर कभी ये कहानी खत्म हो भी जाए तो शायद कोई एंडिंग नहीं होगी इसमें, बस एक और सुबह होगी, एक और कदम होगा, और मैं फिर से अपने ही सफर में होगा। ये कहानी किसी पुराने सफर की नहीं, ना ही किसी टूटी हुई याद की है। ये तो उस सुबह की बात है जब मैंने पहली बार खुद को चुप खड़ा पाया था। ना कोई शोर था आसपास, ना किसी की पुकार थी, बस हवा थी जो मेरे चेहरे से गुजरती हुई मुझे पहचान रही थी। मैं जमीन पर बैठा था या जमीन मुझ पर थी, समझ नहीं आया। हर तरफ एक अजीब सी साफ गूंज थी, जैसे दुनिया अभी बनी हो, और मैं उस नए बनने वाले लम्हे का पहला गवाह था, जहाँ किसी नाम की जरूरत भी नहीं थी। मैं उठा तो पैरों के नीचे रास्ते नए लग रहे थे, हर मोड़ पे एक नई पॉसिबिलिटी खड़ी थी चुपचाप, जैसे जिंदगी ने मुझे दोबारा स्टार्ट करने का मौका दिया हो, मगर इस दफा बिना किसी गारंटी के। शहर दूर था लेकिन उसकी रोशनी हवा में तैर रही थी, मैं चल पड़ा बिना किसी मंजिल के इरादे के। सिर्फ इतना पता था कि रुकना नहीं है अभी, क्योंकि रुकना भी एक तरह का हार लग रहा था।
रास्ते में पेड़ थे जो मुझे देखकर पुराने लग रहे थे, जैसे वो पहले भी मुझे यहीं से गुजरता देख चुके हो। मैं उनसे पूछना चाहता था कि क्या मैं वही हूँ जो कल था, मगर वो सिर्फ हवा में झूमकर चुप रहते थे। कभी कभी मैं अपने ही कदम गिनने लगता हूँ, जैसे हर स्टेप मुझे किसी और वर्जन की तरफ ले जा रहा हो। एक मैं वो जो हंस रहा था, एक मैं जो खो गया था, और एक मैं जो अभी तक समझने की कोशिश में था। शहर के करीब पहुंचकर आवाजों का एक समंदर मिला। लोग बोल रहे थे मगर अल्फाज का मतलब खो गया था। हर चेहरा किसी कहानी का अधूरा सफा लग रहा था, और मैं उन सब के बीच एक खली सफा बन गया था। मैंने एक दुकान के शीशे में अपना चेहरा देखा, वो मुझे पहचानता हुआ सा लगा मगर पूरा नहीं। जैसे मैं खुद से मिलने में अभी थोड़ा पीछे रह गया हूँ, और वक्त ने बीच में फासला रख दिया हूँ। कभी कभी मैं सोचता हूँ मैं यहाँ क्यों हूँ, इस भीड़ में मेरी जगह असल में है भी या नहीं। मगर हर सवाल का जवाब मुझे मेरी ही खामोशी देती है, जो धीरे धीरे और गहरी होती जा रही है। रात आती है तो शहर का चेहरा बदल जाता है। नियॉन लाइट्स भी जैसे थक कर झूठ बोलने लगती है। मैं किसी ब्रिज के नीचे बैठकर पानी को देखता हूँ, और पानी मुझे जैसे अपनी कहानी सुना रहा होता है। वो कहता है मैं भी रुकता नहीं, बस बहता रहता हूँ। कभी रोशनी में कभी अंधेरों के नीचे, मगर अपनी डायरेक्शन कभी पूछता नहीं हूँ। मैं सिर्फ सफर हूँ, मंजिल मेरी जरूरत नहीं। ये सुनकर मुझे अपनी जिंदगी याद आती है। मैं भी तो कभी किसी डायरेक्शन का यकीन था, अब सिर्फ मूवमेंट हूँ, फिक्स पॉइंट कोई नहीं। जैसे कंपास टूट गया हो, मगर चलना अब भी जरूरी हो। कभी किसी आवाज से लगता है मैं बुलाया गया हूँ, मगर जब पलट कर देखता हूँ तो कोई नहीं होता। शायद ये शहर भी मेरे साथ खेल रहा है, या शायद मैं ही अपनी ही एको सुन रहा हूँ। मैं एक स्टेशन पे खड़ा हूँ, मगर ट्रेन का पता नहीं। लोग आते जा रहे हैं अपनी कहानियाँ छोड़ के, कोई मिलता है, मुस्कुराता है, फिर चला जाता है, और मैं वही का वही रह जाता हूँ। एक दिन एक अजनबी ने मुझे पानी दिया, उसकी आंखों में थकन थी मगर शोर नहीं था। उसने पूछा तुम किसकी तलाश में हो, मैंने कहा शायद अपनी ही आवाज की। वो हंस पड़ा मगर उस हंसने में कोई मजाक नहीं था, जैसे वो भी इसी सवाल से गुजरा हो कभी। फिर वो चला गया, और मैं सोचता रह गया कि आवाज अगर खो जाए तो इंसान क्या रह जाता है। मैंने रातों में लिखना शुरू किया, लफ्ज कागज पर नहीं मेरे अंदर उतरने लगे। हर जुमला किसी पुरानी दीवार को छू लेता था, और हर याद थोड़ी और साफ हो जाती थी। कभी मैं अपने बचपन को याद करता हूँ, वो बिना वजह हंसने वाला लड़का कहाँ गया। अब हर खुशी रीजन मांगती है पहले, वरना वो पूरी नहीं लगती। शहर मुझे अब पहचानने लगा है शायद, या मैं ही उसका हिस्सा बन गया हूँ धीरे धीरे। अब रास्ते मुझे घर जैसे लगते हैं, और तन्हाई एक पुरानी आदत जैसी। मैं अब भी सफर में हूँ मगर चलती नहीं। हर कदम को समझने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि अब मुझे मंजिल से ज्यादा रास्ता पसंद है, जो मुझे खुद से मिलाता रहता है। अगर कभी ये कहानी खत्म हो भी जाए तो शायद कोई एंडिंग नहीं होगी इसमें, बस एक और सुबह होगी, एक और कदम होगा, और मैं फिर से अपने ही सफर में होगा।